हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम मनदीप और आज आपको मैं सिखाऊंगा कि आप कैसे अपनी पसंद की रिंगटोन गाना काट कर कहीं से भी लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, जिसके गानों में रैप होते हैं, आप चाहते हैं कि रैप हो या फिर कोई गाना तो उससे पहले म्यूजिक होता है, फिर गाना स्टार्ट होता है, आप रिंगटोन से करते हैं तो म्यूजिक के बजाय तक आप कॉल उठा लेते हैं, आपका गाना नहीं बज पाता, आपको वो अच्छा नहीं लगता। लेकिन फ्रेंड्स, आज मैं आपको वीडियो सिखाऊंगा आप कैसे अपने जो फ़ोन की रिंगटोन उस पर आप कोई भी गाना कट करके रिंगटोन सेट कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अपनी वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। मेरा नाम मनदीप और आप देखें मेरे चैनल बाबा। चलिए फ्रेंड्स, अपनी वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। इसके लिए आपको एक ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा, रिंगटोन कटर या MP3 कटर। मैंने इंस्टॉल कर लिया फ्रेंड्स। मैं इसको आपको यूज करना सिखा देता हूँ। यहाँ पे जाएंगे आप, जो भी गाना से डाउनलोड करने ना, फिर मैं डाउनलोड कर लिया, जैसे मैंने ये कर लिया है। मैं इसे प्ले करता हूँ। मैं इस सॉन्ग का रैप मुझे उसे बोल दिया मैं चाहूं तुझे वो बार मैं ही करूं प्यार की बातें कर ले कल ही तो शॉपिंग इतनी करी है तू नखरे ना कर में लीड वाला रोल दिया तेरे भाई का दरवाजा खोल दिया तेरी मम्मी को भी। ये फ्रेंड्स, मैं इतना गाना कट कर लेता हूँ। मैंने कर लिया एंड अब अपने नाम से सेव कर लेता हूँ। जो भी गाने के नाम से कहते हैं मैं यहाँ पे बूम एंड सेव मैं रिंगटोन में जाके सेट करता हूँ। मैं गया यहाँ, ये फ्रेंड्स मैं साउंड में गया एंड साउंड जाके रिंगटोन एंड रिंग में जाके दिल का दरवाजा खोल दिया तेरी मम्मी को भी बोल दिया लीड वाला रोल दिया तेरे भाई की टेंशन नहीं है मुझे। देखिए फ्रेंड्स, ये गाना ऐसे बजेगा जो कि रिंगटोन की वैसे के कलर। देखिए फ्रेंड्स, आप ऐसे कोई भी अपना गाना कटिंग करके अपनी पसंद का लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो मेरी पसंद है तो मेरी वीडियो को लाइक करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड मेरी वीडियो को शेयर करें एंड कमेंट करें। थैंक्स फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।